हाँ जी, क्या नाम है जी आपका? निशा जी। निशा जी, डॉक्टर शारदा आयुर्वेदा में आने से पहले क्या क्या समस्या रहती थी आपको? सर मेरे को जुकाम था। जुकाम? ठीक है, जुकाम की ठीक है, दिक्कत जुकाम है, था। एलर्जी है। हाँ जी। ये दिक्कत कब से थी आपको? 4-5 साल से। 4-5 साल से। जी। इलाज बहुत कराया होगा। हाँ जी। तो फ़र्क कहाँ से पड़ा? यहीं से बड़ा है। डॉक्टर शारदा से? हाँ जी। तो यहाँ से इलाज कितना टाइम लिया आपने? ये 3-4 महीने हो गए। 3-4 महीने? हाँ जी। तो 3-4 महीने में कितना फ़र्क महसूस करते हो? आराम है सर अब तो। पूरा ठीक हो? हाँ जी। अब तो नहीं आती जुकाम, छींके, सर दर्द वगैरह? नहीं। बिल्कुल ठीक हो? हाँ जी। तो जो लोग आपकी वीडियो देख रहे हैं उनको क्या मैसेज दोगे? अच्छे डॉक्टर यहाँ से अच्छी दवाई मिलती है। आराम है सर अब मेरे को अच्छे से। आराम में पूरा? हाँ जी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।